तो अपना इंडिया ओवरलोड ट्रक सब खेतों में आ गया। देखो इधर, और एक एक करके सब गाड़ी आ रहा है, अपना गाड़ी भी आएगा। इधर खड़ा है खेतों का बीच में, और इधर देखो ये गाड़ी भी आ गया। तो फिर अपना आगे जाके रोड का काम चालू है, इसके लिए जा नहीं पा रहा है। फॉलो करो एंड साथ में रहो। इधर ही देखो सब खड़ा है, बाद में जाएगा। एक एक करके आ रहा है सब गाड़ी। ये तो इधर पार्किंग हो गया, आगे एक पार्किंग हो गया। कमेंट करके बताओ कौन कहाँ से देख रहा है। ये डीजल ऑयल का जो रिफाइंग होता है वही मैशिंग है। पानीपत जा रहा है गुजरात से। देखो 300-400 टायर है ये गाड़ी पे, कितना खतरनाक ट्रक है।